ला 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 ला। अरे बच्चों देखो, यहाँ तो कितना बढ़िया सा हेलीकॉप्टर खड़ा है। चलो हम इसके साथ घूमने चलते हैं। चलो हम इसको चालू कर लेते हैं। अरे वाह, देखो बच्चों, ये तो चालू हो गया और उड़ने भी लगा। चलो चलो हम चलते हैं घूमने। अरे ये क्या बच्चों, देखो यहाँ तो कितनी सारी गाड़ियाँ लटकी हुई हैं। अरे बच्चों देखो, यहाँ तो शैतान भी है। लगता है इन्हीं शैतानों ने इन सारी गाड़ियों को यहाँ लटका के रखा है। अरे बच्चों देखो, यहाँ तो कुछ गाड़ियों के ऊपर जानवर भी खड़े हुए हैं। लगता है बच्चों वो जानवर उन्हीं शैतान के हैं। चलो चलो बच्चों, हम जल्दी से इन गाड़ियों की मदद कर देते हैं और इनको नीचे उतार लेते हैं। चलो हेलीकॉप्टर, तुम यहाँ से जाओ, चलो जाओ। अरे वाह, देखो बच्चों, वो तो कितने दूर चला गया उड़ के। अरे बच्चों देखो, यहाँ तो आयरन मैन और कैप्टन अमेरिका और यहाँ देखो स्पाइडरमैन, यहाँ तो तीनों के ट्रैक्टर लटके हुए हैं बच्चों। चलो चलो हम मदद के लिए किसी को बुलाते हैं। और ये देखो बच्चों, मदद करने के तो हल्क भाई जा रहा है। अरे ये देखो, अपने हाथ में तो ये सीजर भी लिया है। चलो चलो हल्क, जल्दी से उन गाड़ियों को नीचे उतार दो। चलो बच्चों, हम हल्क की मदद से उस शैतान को भगा देते हैं। चलो चलो हल्क, शैतान को ट्रैक्टर गाड़ी से नीचे कर दो। ये डिशुम, बहुत अच्छे। चलो ये दूसरे वाले को भी डिशुम कर दो। ये डिशुम, चलो उतरो हमारी गाड़ी से। अरे वाह, क्या बात है, देखो दोनों शैतान तो नीचे आ गए हैं। चलो चलो हम इन दोनों शैतानों को उठा लेते हैं और इनको हल्के की गाड़ी में बिठा देते हैं। चलो चलो तुम इसमें बैठ जाओ और चलो हम दूसरे वाले को भी उसमें बिठा देते हैं। चलो तुम यहाँ आके गाड़ी में बैठ जाओ और और हल्क, चलो तुम इन दोनों शैतान को यहाँ से ले जाओ। चलो इन दोनों को जंगल में ले जाओ, नहीं तो ये फिर से हमारी गाड़ियों को लटका देंगे। चलो चलो ले जाओ इनको। चलो बाय बाय। ये चलो बच्चों, हम ये सारी गाड़ियों को एक एक करके नीचे उतार लेते हैं। चलो हम ये सीजर की मदद से, अरे देखो बच्चों, ये तो थॉर का ट्रैक्टर है। शैतान ने तो थॉर के ट्रैक्टर को भी ऊपर लटका दिया था बच्चों। चलो थॉर, अब तुम यहाँ से चले जाओ। अब वो शैतान यहाँ से भाग गए हैं। चलो जाओ यहाँ से। और चलो बच्चों, हम ये आयरन मैन के ट्रैक्टर को भी नीचे उतार लेते हैं। चलो चलो जल्दी से इसका धागा काट देते हैं। और ये देखो, आयरन मैन का ट्रैक्टर गाड़ी भी नीचे आ गई है। चलो चलो ट्रैक्टर गाड़ी यहाँ आ जाओ आगे। और चलो आयरन मैन को भी बुला लेते हैं। चलो आयरन मैन, तुम भी यहाँ आ जाओ अपनी ट्रैक्टर गाड़ी के पास। और चलो बच्चों, अब हम दूसरी वाली ट्रैक्टर गाड़ी को भी नीचे उतार लेते हैं। और ये देखो बच्चों, ये तो कैप्टन अमेरिका की ट्रैक्टर गाड़ी है। चलो चलो बच्चों, हम इन दोनों को यहाँ खड़ा कर देते हैं। और ये देखो बच्चों, इन दोनों ट्रैक्टर गाड़ी की तो ट्रॉली नहीं है। चलो देखते हैं इनकी ट्रॉली कहाँ लटकी हुई है। अरे ये रही, देखो ये रही दोनों ट्रॉलियाँ। चलो चलो हम इनको भी नीचे उतार लेते हैं। अरे वाह, देखो दोनों ट्रॉलियाँ नीचे आ गई हैं। चलो अब हम इनको अपनी ट्रैक्टर गाड़ी में अटैच कर देते हैं। यहाँ आ जाओ ट्रॉलियाँ, चलो और हमारी ट्रैक्टर गाड़ी में अटैच हो जाओ। अरे वाह, चलो आयरन मैन, तुम अपनी ट्रैक्टर गाड़ी में बैठ के अब यहाँ से चले जाओ घूमने के लिए। चलो ट्रैक्टर गाड़ी जाओ, यहाँ से जाओ जाओ। अरे ये तो दूसरी ट्रैक्टर गाड़ी को धक्का मार रही है। चलो साइड हो जाओ और अब यहाँ से जाओ तुम दोनों घूमने के लिए। और चलो दूसरी ट्रॉली, तुम भी यहाँ ट्रैक्टर गाड़ी में आके अटैच हो जाओ। चलो चलो जल्दी से अटैच हो जाओ। और कैप्टन अमेरिका, तुम भी अपनी ट्रैक्टर गाड़ी में घूमने चले जाओ। जाओ जाओ जाओ। ये चलो बच्चों, हम ये स्पाइडरमैन की ट्रैक्टर गाड़ी को भी नीचे उतार लेते हैं। अरे वाह, देखो बच्चों, इसकी ट्रॉली में तो कुछ रखा हुआ था। अरे बच्चों, ये तो खरगोश और डोरेमोन के ट्रम्पेट लग रहे हैं। चलो चलो देखते हैं डोरेमोन और खरगोश कहाँ हैं। देखो बच्चों, कहीं दिख रहे हैं क्या? अरे ये रहे। चलो हम इन दोनों को नीचे उतार लेते हैं। चलो चलो खरगोश और डोरेमोन दोनों नीचे आ जाओ। ये चलो बच्चों, हम इन दोनों को खड़ा कर देते हैं। चलो डोरेमोन, तुम यहाँ आके खड़े हो जाओ। और चलो खरगोश, तुम भी यहाँ आके खड़े जाओ। और चलो बच्चों, हम इनके ढोलक को दे देते हैं। ये लो तुम दोनों के ढोलक। चलो बच्चों, अब हम इनको मैजिक से अटैच कर देते हैं। और ये देखो कितने बढ़िया ढोलक बजा रहे हैं ये। और चलो स्पाइडरमैन, अब तुम अपनी ट्रैक्टर गाड़ी में बैठ जाओ। अरे ये तो बैठ नहीं पा रहा है। चलो हम इनको ट्रॉली में लोड कर देते हैं। और अब चलो ट्रैक्टर गाड़ी, जाओ यहाँ से, जाओ जाओ जाओ, बाय बाय।
और यहाँ देखो बच्चों, यहाँ तो एक सुपर बाइक लटकी हुई है। चलो हम इसको भी नीचे उतार लेते हैं। चलो सुपर बाइक, अब तुम भी यहाँ से चले जाओ, अपने काम पे चले जाओ, जाओ जाओ जाओ। ये अरे बच्चों देखो, यहाँ तो मॉन्स्टर गाड़ी है। चलो हम इसको भी नीचे उतार लेते हैं। और ये घोड़ा गाड़ी को भी। अरे देखो बच्चों, इस घोड़ा गाड़ी को क्या हो गया? अरे अरे, लगता है ये खराब हो चुकी है। चलो हम इसको दूसरी गाड़ी में लोड करके भिजा देते हैं। और यहाँ देखो बच्चों, आयरन मैन आए हैं अपनी ट्रैक्टर गाड़ी लेके। चलो हम आयरन मैन की ट्रॉली में इस घोड़ा गाड़ी को लोड कर देते हैं। चलो चलो आयरन मैन, अब इस घोड़ा गाड़ी को ले जा सुधरवाने के लिए। चलो चलो जाओ तुम दोनों यहाँ से, जाओ जाओ जाओ। अरे बच्चों देखो, इस घोड़ा गाड़ी को अचानक पता नहीं क्या हो गया है। और यहाँ देखो, ये मॉन्स्टर गाड़ी पड़ी हुई है। चलो मॉन्स्टर गाड़ी, अब तुम भी यहाँ से अपने काम पे चले जाओ। चलो चलो जाओ जाओ जाओ, बाय बाय। अरे वाह, अरे देखो बच्चों, यहाँ तो स्कूटी है। अरे नहीं, यहाँ तो पुलिस गाड़ी भी है बच्चों। चलो हम पुलिस गाड़ी को नीचे उतारते हैं। अरे देखो, ये पुलिस गाड़ी तो कितनी बढ़िया है। और चलो पुलिस गाड़ी, अब तुम जाओ यहाँ से चोरों को पकड़ने के लिए। भी अरे ये तो रुक गई। चलो हम फिर से इसको यहाँ से भिजा देते हैं। चलो जाओ ये। और यहाँ देखो बच्चों, यहाँ तो स्कूटी है। चलो, अरे ये क्या, स्कूटी में तो कुछ रखा हुआ था। चलो देखते हैं क्या रखा था स्कूटी में। अरे देखो बच्चों, स्कूटी में तो केक रखा था। लगता है ये गुड़िया केक लेके कहीं जा रही थी और शैतान ने इसको भी यहाँ लटका दिया। चलो हम इसकी ट्रॉली में केक को लोड कर देते हैं। चलो अब तुम यहाँ से चले जाओ अपनी बर्थडे पार्टी में। चलो जाओ जाओ, ये बहुत अच्छे। चलो बच्चों, और देखते हैं यहाँ कौन सी गाड़ियाँ बची हैं। अरे देखो बच्चों, यहाँ तो मॉन्स्टर गाड़ी है। चलो इसको भी नीचे उतार लेते हैं। और इसके चक्के देखो बच्चों कितने बड़े बड़े हैं। चलो मॉन्स्टर गाड़ी, अब तुम भी यहाँ से अपने काम पे चले जाओ, जाओ जाओ जाओ। ये अरे बच्चों देखो, यहाँ तो एरोप्लेन भी लटका हुआ है। देखो बच्चों, इस एरोप्लेन को कैसे लटका के रखा है शैतान ने। चलो एरोप्लेन, तुम यहाँ से चले जाओ और अपने काम पे जाओ, जाओ जाओ जाओ। ये और देखो बच्चों, यहाँ तो तीन तीन गाय हैं। लगता है शैतान ने इनको भी लटका दिया है। अरे ये तो शैतान की गाय है। चलो हम इनकी भी मदद कर देते हैं। चलो चलो, अब तुम यहाँ से जंगल में चले जाओ चारा खाने। चलो सबसे पहले तुम जाओ चारा खाने, और चलो तुम उसके पीछे पीछे चले जाओ। और तुम भी चले जाओ उन दोनों के पीछे पीछे। 1 2 3 गो। अरे वाह, सारी गाय चले गई। अरे यहाँ देखो बच्चों, यहाँ तो दो दो बड़ी गाड़ियाँ लटकी हुई हैं। और ये तो ट्रक गाड़ियाँ हैं बच्चों। देखो इसकी ट्रॉलियाँ तो कितनी बड़ी बड़ी हैं। चलो चलो ट्रक गाड़ियाँ, तुम दोनों भी यहाँ से चलो अपने काम पे चले जाओ। अरे देखो बच्चों, ये ट्रक गाड़ी तो कितनी मस्त लग रही है। और ये चली गई अपने काम पे। और चलो ये वाली ट्रक गाड़ी, तुम भी अपने काम पे चले जाओ, जाओ जाओ जाओ। और यहाँ देखो बच्चों, यहाँ तो एक बतख है और इसके पास तो एक झोला भी है। लगता है कुछ लेके आया है। अरे ये क्या, इसके ऊपर तो जानवर खड़ा हुआ है। चलो हम जल्दी से हल्क को बुलाते हैं। चलो हल्क भाई, जल्दी से उस जानवर को बतख के ऊपर से नीचे कर दो। ये डिशुम, अरे वाह बहुत बढ़िया। चलो बच्चों, हम ये जानवर को यहाँ से भगा देते हैं। चलो चलो तुम यहाँ से जाओ, अपने जंगल में चले जाओ। चलो जंगल में जाके घास खाना। चलो जाओ जाओ। और चलो बच्चों, हम ये बतख को नीचे उतारते हैं और देखते हैं ये अपने साथ क्या लेके आई है। चलो चलो इसको देखो बच्चों, इसके बैग में तो कुछ गाड़ियाँ रखी हुई हैं। अरे बच्चों देखो, ये गाड़ियाँ तो कितनी मस्त लग रही हैं। चलो चलो हम इससे ये गाड़ियाँ ले लेते हैं। अरे वाह, ये देखो बच्चों, ये तो दो मिनी सुपर कार हैं। अरे ये तो एक ग्रीन कलर की सुपर कार है और ये कितनी मस्त चल रही है। और ये वाली देखो बच्चों, ये रेड सुपर कार। अरे वाह, ये भी चले गई। चलो हम इसके हैंड में ये झोला दे देते हैं। चलो चलो, अब तुम फिर से चले जाओ शॉपिंग करने यहाँ से। चलो जाओ जाओ, ये ला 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 ला, जाओ जाओ यहाँ से, बाय बाय। तो हल्क, अब तुम अपनी गाड़ी में बैठ जाओ। चलो बच्चों, अब हम हल्के के साथ चलते हैं घूमने। ये ला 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 ला। अरे ये क्या बच्चों, देखो यहाँ तो शैतान के जानवरों ने हमारी गाड़ियों के ऊपर खड़े हुए हैं। चलो चलो हल्क भाई, जल्दी से उन जानवरों को गाड़ियों से नीचे उतार दो। चलो उन सारे जानवरों को जल्दी से नीचे उतारो। चलो निकलो हमारी गाड़ी के
ऊपर से चलो तुम भी हट जाओ हमारी गाड़ी से, चलो हटो, और चलो तुम भी हटो, बहुत अच्छे। चलो ये वाले को भी निकाल दो, चलो हट जाओ हमारी गाड़ी के ऊपर से, चलो निकलो यहाँ से और जंगल में जाओ जाओ। अरे ये तो हट नहीं रहा है बच्चों, देखो सारे जानवर तो नीचे आ चुके हैं। चलो चलो बच्चों, हम ये जानवरों को जंगल भेज देते हैं। और यहाँ देखो बच्चों, कैप्टन अमेरिका अपनी ट्रैक्टर गाड़ी लेके आए हैं। चलो सारे जानवर ट्रॉली में लोड हो जाओ। अरे ये वाले जानवर तो कितने दूर गिरे हुए हैं, चलो तुम सारे पास में आ जाओ यहाँ हमारी गाड़ी के पास, और तुम भी आ जाओ हमारी गाड़ी के पास। और ये वाला देखो बच्चों कितने दूर जाके गिरा है, चलो तुम भी यहाँ आ जाओ गाड़ी के पास। ये चलो अब सारे हमारी ट्रॉली में आके बैठ जाओ एक एक से। चलो ऊँट तुम भी आ जाओ। अरे वाह बहुत अच्छे, चलो चलो जल्दी जल्दी करो नहीं तो शाम हो जाएगी। चलो अब तुम सब यहाँ से जाओ, जंगल में चारा खाने जाओ जाओ जाओ। ये चलो बच्चों, अब हम इन सबको नीचे उतार लेते हैं। चलो जल्दी से ये वाली गाड़ी को और ये वाली गाड़ी को भी। और यहाँ दो दो ऑटो हैं, चलो तुम भी दोनों नीचे आ जाओ। और ये मिलिट्री गाड़ी भी नीचे आ जाओ। ये चलो चलो सारी गाड़ियाँ जल्दी जल्दी यहाँ से चले जाओ, अपने काम पे चले जाओ, जाओ जाओ जाओ, नहीं तो वो शैतान फिर से तुम लोग को यहाँ आके लटका जाएगा। चलो जल्दी जल्दी निकलो यहाँ से। ये अरे बच्चों देखो, ये दोनों ऑटो की तो ऊपर की छत नहीं है, चलो देखते हैं इन दोनों ऑटो की छत कहाँ पास है। चलो चलो देखो बच्चों, किसको दिख रही है इन दोनों की ऑटो की छत। अरे ये देखो बच्चों, यहाँ है ऑटो की छत। चलो चलो हम इनको नीचे उतार लेते हैं। अरे यहाँ देखो, यहाँ तो जानवर खड़ा हुआ है। चलो हल्क भाई जल्दी से उस जानवर को भी यहाँ से भगा दो। ये डिशूम, बहुत अच्छे। चलो बच्चों, अब हम ये ऑटो गाड़ी की छत को नीचे उतार लेते हैं। 1 2 3। अरे वाह, अरे ये देखो ये दोनों तो बंधी हुई हैं। चलो हम इनके धागा को भी काट देते हैं। ये चलो चलो अब जल्दी से हम ये दोनों छत को ऑटो में अटैच कर देते हैं। चलो चलो जल्दी से हमारी ऑटो गाड़ी में अटैच हो जाओ। ये देखो बच्चों, ये ऑटो गाड़ी में अटैच हो चुका है। और ये दूसरे वाले को भी अटैच कर देते हैं। अरे वाह, देखो दोनों ऑटो गाड़ी कितनी बढ़िया लग रही है। चलो चलो अब तुम दोनों यहाँ से अपने काम पे चले जाओ। ये ला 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 ला। अरे वाह, कितनी बढ़िया चल रही है हमारी ऑटो गाड़ी तो बच्चों। चलो बच्चों, ये मिलिट्री गाड़ी को भी हम यहाँ से भिजा देते हैं। चलो अरे अरे रुको बच्चों, हम इसकी ट्रॉली में ये वाले जानवर को बिठा देते हैं। चलो चलो तुम भी यहाँ आके हमारी ट्रॉली में लोड हो जाओ, और तुम भी चले जाओ बाकी जानवरों के पास। जाओ जाओ जाओ, बाय बाय। ये और यहाँ देखो बच्चों, यहाँ तो जेसीबी लटकी हुई है। चलो हम इसको भी नीचे उतार लेते हैं। अरे चलो जेसीबी जल्दी से तुम भी यहाँ से चले जाओ, यहाँ से जाओ गड्ढा करने, जाओ जाओ जाओ, बाय बाय। और यहाँ देखो बच्चों, यहाँ तो बस के ऊपर एक पपी बैठा हुआ है, लगता है ये बस इसी की है। चलो हम इस पपी को इसी बस में बैठा देते हैं। चलो चलो तुम अपनी बस लेके यहाँ से चले जाओ, अपने घर में चले जाओ, जाओ जाओ। ये पॉप पॉप निकलो। और यहाँ देखो बच्चों, यहाँ तो खरगोश है और ये मिनी ट्रक। चलो मिनी ट्रक, तुम इस जानवर को भी जंगल में छोड़ा, चलो जाओ जाओ जाओ। चलो चलो बच्चों, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर दो। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। ये देखो बच्चों, हमने सारी गाड़ियों को नीचे उतार लिया है।